Hello students, in previous class you have studied about atomic mass. Now today I teach you how can we calculate formula of compound and how can we calculate molecular mass and formula unit mass. Okay students, now atoms are very small, we can't see them. Do atoms exist independently? No, atoms independently exist karte hi nahi hai. Atoms combine to form molecule. They combine to form any kind of matter. Hydrogen atom, copper atom, carbon atom, oxygen atom, all of these are atoms. Atoms exist independently. They are very, very small molecules. Group of atoms is called molecule. Properties of molecules are similar with properties of the substance that will be formed by molecules. Molecules जो भी substance form करेंगे उससे molecule की property क्या करेंगी, match करेंगी, उसी के जैसी होंगी. So molecules can exist independently. Molecules independently exist करते हैं. We can say water. What is the formula, chemical formula of water? H2O. Here two elements are used, hydrogen and oxygen, and it indicates number of atoms. Hydrogen as hydrogen element, there are two atoms of hydrogen, there is nothing written. So oxygen has only one atom. Oxygen has one atom, hydrogen has two atom. So it is a group of atoms, it is a molecule. Now if we write here two, it means two molecules of water. Water ka formula change nahi hoga students, H2O hi rahega. Number of molecules kya hoga, increase. Water itna amount hai ya fir itna amount ya bahut hi small amount, water ka jo chemical formula H2O hi rahega. Jo water hai isme atoms ka ratio kya hai, 2 hydrogen ke atoms, oxygen ka 1:2:1. And in previous class you have studied that they combine in fixed ratio by mass. इनके masses का ratio भी क्या है students? Fixed है. पढ़ा था आपने previous class में. Now students, if I write X water, X dot water means there is X molecules of water. If we write HNO3, nitric acid, there is one molecule. If I write four molecules of nitric acid, I hope is it clear. Now what is atomicity? Atomicity of an atom of an element. Atomicity means maximum number of atoms present in an element. किसी भी element में maximum जो atoms हैं उसके पास वो क्या, उसकी atomicity. Maximum number of atoms present in एन एलिमेंट. किसी भी एलिमेंट में मैक्सिमम कितने एटम है, किसी भी एलिमेंट में मैक्सिमम कितने एटम है, दैट इज एटोमिसिटी. स्टूडेंट्स, फॉस्फोरस P4 फोर एटम्स है फॉस्फोरस के पास, सो इट्स एटोमिसिटी इज 4. सल्फर पॉलीएटोमिक, इट कैन फॉर्म 8. एसिड मीन्स इट्स एटोमिसिटी इज 8. सल्फर कैन फॉर्म एसिड, एटोमिसिटी इज 8. 8 एटम्स है ना मैक्सिमम इसके. फॉस्फोरस 4. स्टूडेंट्स, हाइड्रोजन, इसके एटोमिसिटी 1. ऑक्सीजन गैस एटोमिसिटी 2. हाइड्रोजन गैस एटोमिसिटी 1. ओजोन गैस एटोमिसिटी इज 3. एटोमिसिटी इज 3. आई होप इज इट क्लियर टू यू. मैक्सिमम नंबर ऑफ एटम्स प्रेजेंट इन एन एलिमेंट, ऑक्सीजन एलिमेंट के कितने एटम है, मैक्सिमम 3. यहाँ कितने हैं, 2. हाइड्रोजन गैस में कितने हैं स्टूडेंट्स, 2. ऑक्सीजन गैस 2. हाइड्रोजन सिंगल ही दिख रहा है एटम, 1. सल्फर 8, फॉस्फोरस 4. एटोमिसिटी मींस मैक्सिमम नंबर ऑफ एटम्स प्रेजेंट इन एन एलिमेंट. किसी भी एलिमेंट में मैक्सिमम जो एटम्स प्रेजेंट है दैट इज एटोमिसिटी ऑफ दैट एलिमेंट. नाउ मॉलिक्यूल्स ऑफ कंपाउंड्स. कंपाउंड्स मींस व्हेन एलिमेंट्स कंबाइन टुगेदर इन अ डेफिनेट प्रोपोर्शन बाय मास दे विल फॉर्म कंपाउंड. कंपाउंड मींस जब एलिमेंट एक डेफिनेट अमाउंट में कंबाइन होते हैं उनके मासेस का रेशियो फिक्स्ड होता है, तो वो क्या फॉर्म कर रहे हैं, कंपाउंड. कंपाउंड्स आर प्योर.
elements are also pure. They are made up of same kind of particles. Compound water. Formula of water is H2O, ammonia NH3, carbon dioxide CO2. Combining elements. Combining elements, students. Combining elements, कौन-कौन combine हो रहे हैं? Hydrogen, oxygen, यहाँ कौन combine हो रहे हैं? Nitrogen, hydrogen, carbon, oxygen, ये combine हो रहे हैं students. Ratio by mass, इनके masses का रेशो, मासेस का रेशो स्टूडेंट्स. वाटर, वाटर के एक एटम का मास क्या है स्टूडेंट्स, सॉरी हाइड्रोजन के एक एटम का मास क्या है 1 यूनिट, और 2 एटम्स है हाइड्रोजन के तो 2 × 1 क्या हो गया 2 यूनिट. ऑक्सीजन के 1 एटम का मास क्या है स्टूडेंट्स 8 एटॉमिक नंबर, सो मास डबल देन एटॉमिक नंबर, 2 × 8 = 16, एटॉमिक मास ऑफ ऑक्सीजन इज 16 यूनिट. So ratio will be 2:16. So simplify the ratio. 1:8. It means masses of their ratio, masses of hydrogen and oxygen are in ratio 1:8. 1:8. Agar hydrogen x mass hai, to oxygen ka kitna mass hai? Kitna amount hai? 8x. अगर ये 2 ग्राम है तो ये क्या 2×8 = 16x. तो मासेस किस रेशो में कंबाइन हो रहे हैं 1:8. ना स्टूडेंट्स, इन सेम वे अमोनिया, अमोनिया इन केस ऑफ अमोनिया नाइट्रोजन का मास क्या है स्टूडेंट्स एटॉमिक नंबर 7, सो मास इज 14 यूनिट. हाइड्रोजन का मास 1 एटम का मास 1 यूनिट, हाइड्रोजन के 1 एटम का मास 1 यूनिट, 3 एटम्स का क्या होगा 3×1 = 3, 3 यूनिट. रेशियो क्या है 4:4:3. रेशियो ऑफ मासेस ऑफ नाइट्रोजन एंड हाइड्रोजन इज 4:3. नाउ कार्बन डाइऑक्साइड, कार्बन मास ऑफ कार्बन इज 12, एटॉमिक नंबर 6, और मास 12 भी होता है, वैसे 14 भी होता है. ओके, हम 12 की बात करें, 12 जनरली 12 ही मिलेगा आपको 12. और ऑक्सीजन 8 एटॉमिक नंबर, तो मास क्या है 16, बट एटम्स कितने ऑक्सीजन के 2, सो 2 को क्या कर दें इससे इनटू. स्टूडेंट्स कार्बन का 1 एटम है, 1 एटम का मास रेशो रिलेटिव मास, ये क्या रिलेटिव एटॉमिक मास, दीस आर नॉट एक्चुअल मास, एक्चुअल मासेस आर टिपिकल, सो वी डोंट यूज एक्चुअल मासेस इन फॉर्मूलास. ठीक है, वी यूज रिलेटिव एटॉमिक मास ऑफ द एटम्स फॉर सिंपल कैलकुलेशन. सो मास ऑफ ऑक्सीजन एटम इज 16 यूनिट एंड देयर आर 2 एटम्स ऑफ ऑक्सीजन, सो 2×16, 16×2 = 32. सिंपलीफाई इट, 4×3 = 12, 4×8 = 32, 3:8. किस रेशो में कंबाइन होंगे कार्बन और ऑक्सीजन, इनके मासेस का रेशो क्या होगा 3:8. रेशो ऑफ मासेस ऑफ कार्बन एंड ऑक्सीजन इज 3:8, और वी कैन से रेशो बाय मास 3:8. इनके मासेस का रेशो क्या है फिक्स्ड है, एलिमेंट्स कंबाइंड इन फिक्स्ड रेशो ऑफ देयर मासेस, रेशो ऑफ मासेस इज फिक्स्ड. रेशियो बाय नंबर ऑफ एटम्स फॉर वाटर मॉलिक्यूल, स्टूडेंट्स हमने कंसीडर किया है वाटर मॉलिक्यूल. ओके, हम क्या कह रहे हैं कि नंबर ऑफ एटम्स कितने हैं फॉर्मूले में, हाइड्रोजन के कितने एटम्स, ऑक्सीजन के कितने, क्या है उनका रेशियो, एटम्स का रेशियो, वी हैव टू कैलकुलेट रेशियो ऑफ एटम्स, रेशियो ऑफ नंबर ऑफ एटम्स प्रेजेंट इन गिवन कंपाउंड. वी हैव कंसीडर वाटर, देयर आर 2 elements hydrogen and oxygen, there is 2 elements hydrogen and oxygen, ratio by mass, kya hai ratio by mass, water ka students 1:8, hydrogen kitna 1, oxygen kitna hai 8, atomic mass hydrogen ka 1 unit, unit u, unified mass.
मास यू हैव स्टडीड अर्लियर, ऑक्सीजन का मास 16 यूनिट, रेशो निकालिए, मास रेशो क्या है 1, एटॉमिक मास 1, ओके सिम, तो ये क्या आ गया 1, 6, एटॉमिक नंबर, नो मास रेशो 8 और एटॉमिक मास 16, सिंपलीफाइड 8 टू जा 16, 1 अपॉन 2, ये क्या आ गया सिंपलीफाई करके 1, और ये क्या है 1 अपॉन 2 स्टूडेंट्स, 1 और 1 अपॉन 2 स्टूडेंट्स, 1 रेशो 1 अपॉन 2, आपने मैथ्स में पढ़ा है एक्स रेशो वाई इक्वल्स टू एक्स अपॉन वाई, एक्स रेशो वाई मीन्स हम दो नंबर को आपस में कंपेयर कर रहे हैं, एक्स रेशो वाई मीन्स एक्स और वाई में क्या रिलेशन है, इसे कितना ज्यादा या कितना कम है, 1 रेशो 1 अपॉन 2, ओके इसको हम लिख सकते हैं 1 अपॉन एक्स रेशो वाई मीन्स एक्स अपॉन वाई, 1 रेशो 1/2 मीन्स 1 अपॉन 1/2, कैलकुलेटेड डिनोमिनेटर ऊपर आएगा रेसिप्रोकल, 2 अपॉन 1, या 1 था ये क्या आ गया 2 अपॉन 1, 2 रेशो 1, 2 रेशो 1 मीन्स कभी भी वाटर इतना है इतना है, जो एटम्स है वो इसी रेशो में कंबाइन होंगे, हमेशा हाइड्रोजन के एटम्स ऑक्सीजन के एटम्स से ट्वाइस होंगे, अगर ऑक्सीजन एटम्स कितने हैं 8, तो हाइड्रोजन एटम्स क्या होंगे 8 जा 16, ऑक्सीजन एटम्स है 10, तो हाइड्रोजन एटम्स होंगे 22 रेशो 1, में हमेशा वाटर मॉलिक्यूल फॉर्म होगा, जो नंबर ऑफ एटम्स हाइड्रोजन के वो हमेशा ऑक्सीजन के एटम्स से ट्वाइस रहेंगे, 2 टाइम्स रहेंगे, ओके स्टूडेंट्स, नाउ आयंस, एनी स्पीशीज विच कैरीज चार्ज मे बी पॉजिटिव और नेगेटिव, कोई भी स्पीशीज जो पॉजिटिव या नेगेटिव चार्ज कैरी करती है वो क्या है आयन, और वी कैन से एन एटम और ग्रुप ऑफ एटम्स, एक एटम या फिर एटम्स का ग्रुप दैट कैरीज चार्ज मे बी पॉजिटिव और नेगेटिव, एटम्स का ग्रुप या फिर एक सिंगल एटम जो चार्ज कैरी कर रहा है पॉजिटिव या नेगेटिव वो क्या है आयन, कैटायन एंड एनायन, कैटायन इन क्लास 8 यू हैव स्टडीड स्टूडेंट्स दैट एटम्स दैट लूज इलेक्ट्रॉन्स दैट विल फॉर्म कैटायन एंड एटम्स दैट विल गेन इलेक्ट्रॉन्स दैट विल फॉर्म एनायंस, लाइक स्टूडेंट्स सोडियम एटम इट गेन इलेक्ट्रॉन एंड इट विल फॉर्म सोडियम आयन, स्टूडेंट्स एटॉमिक नंबर क्या है सोडियम का 11, सोडियम का एटॉमिक नंबर क्या है स्टूडेंट्स 11, और जितना होता है एटॉमिक नंबर उतने ही क्या होते हैं नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन और प्रोटॉन, तो नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन भी 11 और नंबर ऑफ प्रोटॉन भी कितने हैं स्टूडेंट्स 11, बट अगर ये इलेक्ट्रॉन लूज कर देगा तो क्या होगा, इलेक्ट्रॉन लूज करने के बाद नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स क्या हो गए कम, कितने हो गए नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स 10, और प्रोटॉन्स कितने नंबर ऑफ प्रोटॉन्स 11, तो इलेक्ट्रॉन लेस है प्रोटॉन मोर है, तो नेट चार्ज क्या होगा 11 प्रोटॉन्स, इलेक्ट्रॉन आर नेगेटिवली चार्ज सो -10 यूनिट चार्ज हो गए उनका, ये क्या हो गया प्लस माइनस माइनस, 11 में से 10 1, और जो बड़ा नंबर है उसका साइन आता है तो 1 यूनिट पॉजिटिव चार्ज किस पर आ गया सोडियम पर, इस तरह से फॉर्म होते हैं कैटायंस, कैटायंस आर फॉर्म्ड व्हेन एटम्स लूज इलेक्ट्रॉन्स, ओके एंड एनायंस आर फॉर्म व्हेन नॉन व्हेन एटम्स ऑफ एलिमेंट सॉरी पॉजिटिव नहीं नेगेटिव, सोडियम ने इलेक्ट्रॉन लूज किया बेटा, सोडियम ने इलेक्ट्रॉन लूज किया तो क्या आ गया माइनस, कम हो रहे इलेक्ट्रॉन, सोडियम एटम ने इलेक्ट्रॉन लूज किए माइनस, और अब क्लोरीन एटम क्या करेगा इलेक्ट्रॉन्स गेन करेगा, गेन करेगा तो इलेक्ट्रॉन्स बढ़ेंगे, नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स बढ़ेंगे, क्लोरीन है इसके पास इलेक्ट्रॉन्स कितने हैं एटॉमिक नंबर 17 है, तो नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स कितने हो गए इसके पास, नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स कितने हो गए बेटा 17, अगर एक और इलेक्ट्रॉन गेन करेगा तो नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स कितने हो जाएंगे 18, और प्रोटॉन्स कितने हैं बेटा 17, तो इलेक्ट्रॉन्स मोर है या प्रोटॉन्स, इलेक्ट्रॉन्स मोर है तो चार्ज क्या होगा नेट चार्ज नेगेटिव, क्यों -18 नेगेटिव चार्ज इलेक्ट्रॉन्स की वजह से प्लस प्रोटॉन की वजह से 17, सो -1 विल बी द यूनिट नेगेटिव
चार्ज, ये क्या हो गया यूनिट नेगेटिव चार्ज। तो क्लोरीन क्या फॉर्म करेगा, क्लोराइड, क्लोराइड आयन, ऐसे ब्रोमीन ब्रोमाइड आयन, फ्लोरीन फ्लोराइड आयन, ऑक्सीजन टू गेन करके ऑक्साइड आयन, मेटल्स में मैग्नीशियम टू लूज करेगा मैग्नीशियम आयन, एल्युमिनियम थ्री लूज करेगा एल्युमिनियम आयन। तो कोई सब्सटेंस तो वन यूनिट लूज कर रहा है, कोई टू, कोई वन यूनिट गेन कर रहा है, कोई टू। इस बेस पर हम कैटायंस और एनायंस को थ्री थ्री पार्ट्स में डिवाइड कर सकते हैं, मोनोवेलेंट, डाइवेलेंट, ट्राइवेलेंट। मोनो मीन्स वन, मोनो मीन्स वन, डाई मीन्स टू, ट्राई मीन्स थ्री, मोनो वन, डाई टू, ट्राई थ्री। वैलेंट वैलेंसी, वैलेंसी मीन्स कंबाइनिंग कैपेसिटी ऑफ एन एटम ऑफ एन एलिमेंट बाय लूजिंग और गेनिंग और बाय शेयरिंग ऑफ इलेक्ट्रॉन्स, किसी भी एलिमेंट के एटम की कंबाइन करने की कैपेसिटी। अब वो कैसे, या तो इलेक्ट्रॉन लूज कर रहे हैं या गेन कर रहे हैं या वो शेयर कर रहे हैं। मोनोवेलेंट कैटायंस मीन्स मोनो मीन्स वन, जिनकी वैलेंसी क्या है वन, लाइक सोडियम पॉजिटिव, सोडियम आयन, मैग्नीशियम टू, मैग्नीशियम नो, सोडियम पॉजिटिव, NH4, अमोनियम पॉजिटिव, H3O पॉजिटिव, हाइड्रोनियम आयन, सब पे क्या है वन पॉजिटिव चार्ज, हाइड्रोनियम आयन H3O पॉजिटिव, सोडियम आयन Na पॉजिटिव, अमोनियम आयन NH4 पॉजिटिव। नॉट डाइवेलेंट, जिनकी वैलेंसी है टू पॉजिटिव, डाइवेलेंट जिनकी वैलेंसी टू पॉजिटिव, कॉपर टू पॉजिटिव, आयरन टू पॉजिटिव, थ्री पॉजिटिव भी होती है बेटा कुछ केसेस में, थ्री पॉजिटिव, ओके, कॉपर टू पॉजिटिव, आयरन टू पॉजिटिव, दीज आर डाइवेलेंट कैटायंस। ट्राइवेलेंट, एल्युमिनियम थ्री पॉजिटिव, आयरन थ्री पॉजिटिव, एल्युमिनियम थ्री पॉजिटिव, बाय लूजिंग थ्री इलेक्ट्रॉन्स दे विल बिकम स्टेबल। एटम्स क्या है, अनस्टेबल है, इनका ऑक्टेट कंप्लीट नहीं है, कॉन्फ़िगरेशन स्टेबल नहीं है, लेकिन जब इलेक्ट्रॉन लूज कर रहे हैं तो क्या कर रहे हैं, अपने आप को स्टेबल बना लेते हैं। मोनोवेलेंट एनायंस, जब वन इलेक्ट्रॉन गेन कर रहे हैं, क्लोरीन Cl माइनस, Br माइनस, क्लोराइड, ब्रोमाइड, आयोडाइड, फ्लोराइड। डाइवेलेंट, जो टू इलेक्ट्रॉन गेन कर रहे हैं, सल्फेट आयंस, कार्बोनेट आयंस, कार्बोनेट आयंस, ऑक्साइड आयंस, O2 माइनस ऑक्साइड आयंस, दे आर गेनिंग टू इलेक्ट्रॉन्स। ये टू इलेक्ट्रॉन्स क्या कर रहे हैं बेटा, गेन कर रहे हैं। ट्राइवेलेंट, जो थ्री गेन कर रहे हैं, नाइट्राइड, लाइक नाइट्राइड, ये क्या ट्राइवेलेंट, थ्री इलेक्ट्रॉन्स क्या करता है, गेन करता है। फॉस्फाइड P3 माइनस, वो भी क्या करता है, गेन करता है। आई होप इज इट क्लियर टू यू नाउ स्टूडेंट्स, व्हाट आर आयोनिक कंपाउंड्स, आयोनिक कंपाउंड्स, दीज आर कंपाउंड्स दैट आर फॉर्म ड्यू टू कॉम्बिनेशन ऑफ मेटल्स एंड नॉन मेटल। मेटल्स कैरी पॉजिटिव चार्ज, नॉन मेटल्स कैरी नेगेटिव चार्ज, मेटल्स लूज इलेक्ट्रॉन्स एंड नॉन मेटल्स गेन इलेक्ट्रॉन्स। सो मेटल्स और नॉन मेटल्स कंबाइन होकर क्या फॉर्म करते हैं, आयोनिक कंपाउंड्स। आयोनिक कंपाउंड्स आर फॉर्म ड्यू टू कॉम्बिनेशन ऑफ मेटल्स एंड नॉन मेटल्स, ओके, दे कंसिस्ट ऑफ आयंस, लाइक सोडियम क्लोराइड, सोडियम मेटल, क्लोरीन नॉन मेटल, मैग्नीशियम क्लोराइड, मैग्नीशियम मेटल, क्लोरीन नॉन मेटल, कॉपर क्लोराइड, कॉपर मेटल, क्लोरीन नॉन मेटल, ऑल ऑफ दीज विल फॉर्म आयन, कैटायन एनायन, कैटायन एनायन, कैटायन एनायन। सो दीज आर आयोनिक कंपाउंड्स, दे कंसिस्ट ऑफ आयंस, दे कंसिस्ट ऑफ मेटल एंड नॉन मेटल। वैलेंसी मीन्स कंबाइनिंग कैपेसिटी ऑफ एन एटम ऑफ एन एलिमेंट, किसी भी एलिमेंट के एटम की कंबाइन होने की कैपेसिटी। अब वो लूज करता है इलेक्ट्रॉन, गेन करता है या फिर शेयर करता है। स्टूडेंट्स, आयनिक कंपाउंड्स ये क्या कर रही है, इनमें एक मेटल है, एक नॉन मेटल है, इनमें क्या है, स्ट्रॉन्ग फोर्स ऑफ अट्रैक्शन, स्ट्रॉन्ग फोर्स ऑफ अट्रैक्शन, एक दूसरे को टाइटली होल्ड कर रहे हैं। हाउ टू मेक केमिकल फॉर्मूला ऑफ कंपाउंड, केमिकल कंपाउंड का फॉर्मूला कैसे फॉर्म किया जाए, दैट्स वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। सोडियम क्लोराइड, सोडियम क्लोराइड, फर्स्ट ऑफ राइट सिंबल ऑफ एलिमेंट्स, सिंबल मीन्स शॉर्ट फॉर्म ऑफ एन
एलिमेंट, किसी भी एलिमेंट का शॉर्ट फॉर्म, पूरा नाम नहीं लिखेंगे, शॉर्ट फॉर्म लिखेंगे, सिंबल, सिंबल लिखेंगे, देन वैलेंसी, क्या लिखेंगे, वैलेंसी सोडियम, एन ए, क्लोराइड कहां से है स्टूडेंट्स, क्लोरीन, क्लोराइड, क्लोरीन, वैलेंसी सोडियम की कितने हैं बेटा, वन पॉजिटिव, क्लोरीन वन नेगेटिव, क्रॉस मल्टीप्लाई, एरो मींस इसके पैरों में आएगा, क्लोरीन के पैरों में, ये इसकी वैलेंसी, NaCl, सोडियम के पैरों में क्लोरीन की वैलेंसी, क्लोरीन के पैरों में सोडियम की वैलेंसी, क्या बन गया बेटा, NaCl, NaCl, क्लियर है, इसमें कोई भी कंपाउंड क्या होता है, न्यूट्रल, जितना पॉजिटिव उतना नेगेटिव इसकी वैलेंसी, ऐसे भी चेक कर सकते हो बेटा, ये है वन पॉजिटिव, ये है वन नेगेटिव, हो गया न्यूट्रल, लेकिन ये फॉर्मूला पूछा जाता है एग्जाम में, मोस्ट इम्पोर्टेंट है, सो यू मस्ट नो इट, इट इज वेरी सिंपल, देयर इज नथिंग डिफिकल्ट, वॉटर, यू आर फैमिलियर विद दिस सिंबल, वैलेंसी, हाइड्रोजन, ऑक्सीजन, स्टूडेंट्स वैलेंसी ऑफ हाइड्रोजन इज वन पॉजिटिव, वैलेंसी ऑफ ऑक्सीजन इज टू नेगेटिव, सो क्रॉस मल्टीप्लाई द वैलेंसीज, हाइड्रोजन के पैरों में ऑक्सीजन की वैलेंसी, ऑक्सीजन के पैरों में हाइड्रोजन की वैलेंसी, स्टूडेंट कंपाउंड है तो वो न्यूट्रल ही होगा, जितना पॉजिटिव है उतना नेगेटिव है, तो पॉजिटिव नेगेटिव लिख भी सकते हैं और नहीं भी, ठीक है, तो हाइड्रोजन के पैरों में ऑक्सीजन की वैलेंसी, ऑक्सीजन के पैरों में हाइड्रोजन की वैलेंसी, वन लिखने की नीड नहीं है, अंडरस्टूड, अगर कुछ नहीं लिखा तो इट मींस वन ही एटम है, ओ वन लिख दो या ओ लिख दो, एक ही बात है, वाटर, ये क्या केमिकल फॉर्मूला ऑफ वाटर, नाउ स्टूडेंट्स कार्बन टेट्रा क्लोराइड, कार्बन टेट्रा क्लोराइड सिंबल, देन वैलेंसी, कार्बन क्लोराइड कहां से है, क्लोरीन, क्लोराइड कहां से है बेटा, क्लोरीन, वैलेंसी ऑफ कार्बन इज 4, वैलेंसी ऑफ क्लोरीन इज 1, क्रॉस मल्टीप्लाई कर दे बेटा, कार्बन के पैरों में क्लोरीन की वैलेंसी, क्लोरीन के पैरों में किसकी, कार्बन की, ओके, वन को लिखने की नीड नहीं, CCl4, और वैसे भी रीड करो, टेट्रा मींस 4, टेट्रा मींस 4, कार्बन टेट्रा क्लोराइड, कार्बन टेट्रा क्लोराइड, नेक्स्ट स्टूडेंट सोडियम नाइट्रेट, यू मस्ट हैव लर्न्ड फॉर्मूलाज, वैलेंसीज, ओके, आयंस,